लॉन्ग राइड के दौरान अगर आपके बुलेट में रेयर ड्रम ब्रेक से इस तरीके की आवाज़ आ रही है तो आप पहली फुर्सत में गाड़ी को जाके मेन स्टैंड में खड़ा करो और अपने पिछले टायर को इस तरीके से, अपने बाइक के पिछले टायर को इस तरीके से घुमा के देखो। अगर आपका टायर अगर फिजली मूव नहीं कर रहा है तो आप सबसे पहली फुर्सत में जाके आप इसके जो रियर ड्रम ब्रेक है इसको आप ढीला करो, ठीक, जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जिससे आपके ब्रेक के लेदर भी कम घिसेंगे और गर्म कम पड़ेंगे, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। थैंक यू।